बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं आपका तबीब हकीम तनवीर अहमद अम्बालवी। नाज़रीन, आज हम जो आपके सामने नुस्खा लेके आए हैं या जिस टॉपिक पे हम आज आपके साथ बात करने जा रहे हैं वो टीबी, दमा, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम, मैदे की गैस, तबखीर, उसके लिए एक कम्बिनेशन के तौर पे नुस्खा आपके सामने हम शेयर करने जा रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है, बने रहिए इस वीडियो के साथ, आपको इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। नुस्खा आप नोट कर लें, घर में बनाएं, घर में रखें। अगर किसी को टीबी का मर्ज़ है, फेफड़ों की कमज़ोरी है, उसके अलावा दमा है, सांस की तंगी है, छाती की कोई तंगी है, सांस लेते हुए दुश्वारी है, उसमें बहुत ज़बरदस्त है। खांसी पुरानी है, चाहे काली है चाहे आम सादा खांसी है, उसमें बहुत ज़बरदस्त ये नुस्खा कामयाब तरीन नुस्खा है। ये मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ। बलगम वाली खांसी है, खुश्क खांसी है, उसके लिए भी ये कारआमद है। और मैदे की गैस, तबखीर, मैदे में जलन, मैदे की तेज़ाबियत, इसके अलावा अगर टीबी नहीं भी है, खांसी नहीं भी है, फेफड़े की मर्ज़ नहीं भी है, तो आप अगर मैदे की मर्ज़ का शिकार हैं, मैदे में गैस है, तबखीर है, जलन है, तेज़ाबियत है, खाना सही से हज़म नहीं होता, खाना अगर खाते हैं तो भार सा जो है पेट के ऊपर बना रहता है, पेट फूल जाता है, पेट में अफारा है या दर्द है, उसके लिए बहुत ज़बरदस्त। इसकी अगर मैं आपको फ़वाइद गिनवाने चलूँ तो कई सारे जो है वो व्लॉग हम कर सकते हैं इसके ऊपर। चूँकि हमारे पास टाइम कम होता है, बहुत महदूद वक्त में हमने अपनी बात को समेटना होता है, इसलिए मैं आपको चीदा चीदा जो इसके फ़वाइद हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। नंबर एक, टीबी। टीबी की वजह से अगर आप परेशान हैं, टीबी पुराना है चाहे नया है, अगर ये मर्ज़ लाहक हो गया है, क्योंकि ये गुर्दों और जिगर और मैदा और इसी के साथ ये फेफड़ों को तो ये डिस्टर्ब करता है, फेफड़ों को ये ख़त्म कर देता है। फेफड़ों के अंदर जो सांस वाली नाली होती है उसके अंदर ये बैठ जाता है और नालियों को तंग कर देता है, जिसकी वजह से सांस में दुश्वारी, खांसी और इसी के साथ जो है वो बलगम के साथ जो खून जो है वो इसी वजह से वो आने लगता है। तो इंसान दिन ब दिन कमज़ोर हो जाता है, पता नहीं चलता कि क्या मसला है क्या नहीं। तो उसी की वजह से जो टीबी की वजह से जो कमज़ोरी है, मुंह के ऊपर जो दमे की वजह से सूजन आ जाती है, पाँव पे सूजन आ जाती है, जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पे सूजन आना शुरू हो जाती है दमे की वजह से, छाती जो है वो रुक जाती है, सांस में दुश्वारी होती है, थोड़ा सा चलते हैं, कदम उठाते हैं या तेज़ तेज़ कदम रखते हैं, कोई भी मुशक्क़त भरा अगर काम करते हैं तो सांस लेने में दुश्वारी हो, उसमें बहुत ज़बरदस्त है। चीज़ें बहुत ज़बरदस्त हैं, आप बने रहिएगा वीडियो के साथ। मैं आपको चीज़ें लिखवाता हूँ, तरीका इस्तेमाल, तरीका तैयारी, सब कुछ इसी वीडियो में बताऊँगा। खांसी अगर पुरानी है या आपको आम खांसी जो सीज़न वाइज होती है वो है, उसमें भी बहुत ज़बरदस्त है। बलगम वाली खांसी है, रेशे वाली खांसी है, छाती पे बलगम जमी हुई है, उसके लिए भी बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है। इसके अलावा आप कहते हैं कि मैदे की गैस, मैदे की तबखीर और मैदे की तबखीर के लिए बहुत ज़बरदस्त है। मैदे में दर्द है, मैदे में जलन है, तेज़ाबियत है, अफारा है, खाना सही से हज़म नहीं होता, खाना जिज़्व बदन नहीं होता, चाहे सोना भी हम खा लें उसके जिस्म पे कोई असरात नहीं है। खाना चाहे हम एक दिन खाएं, 2 दिन खाएं, 5 दिन खाएं, मुसलसल खाएं, जितनी बार भी खाएं हमें हाजमे वाली कोई चीज़ खानी पड़ती है, तब जाके हमारा खाना हज़म होता है। अगर खाते हैं टाइम बे टाइम तो हमारा यहीं पे आभार सा बना रहता है, वज़न सा बना रहता है, तेज़ाब बनाता है खाना, बहुत ऊंचे नीचे डकार जो हैं वो आते हैं, अजीब व गरीब सी कैफियत है, दिमाग को वो जो गैस वगैरह चढ़ती है उसके लिए बहुत ज़बरदस्त है। इसकी तारीफ़ें मैं आपको चंद चंद बता रहा हूँ, लेकिन नुस्खा बहुत ज़बरदस्त आज मेरे हाथ आया है। एक दोस्त है कि मुझसे मैंने ये नुस्खा लिया, उसका बारहा मुजर्रब नुस्खा है, मैंने भी ये कई सालों से अपने मतलब का मुजर्रब नुस्खा बनाया हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा इससे मैं फ़ायदा उठा रहा हूँ। अगर आपको पिछली कोई मर्ज़ नहीं है, टीबी नहीं है, बलगम वाली खांसी नहीं है, खांसी नहीं है, केरा नहीं है, आपको इसी तरह दमे की प्रॉब्लम नहीं है तो कोई मसला नहीं। अगर आपको मैदे की प्रॉब्लम है तो आप ये नुस्खा बनवा सकते हैं, बना सकते हैं घर में। चीज़ें बहुत सादा सी हैं, आप ले आएँ और बनाएं और इंशाल्लाह इससे फ़ायदा उठाएं। चीज़ें आप नोट कर लें, इसमें काफूर है 4 तोला, 7 अजवाइन इसमें 2 तोला है, 7 पुदीना 2 तोला है और रोगन छोटी इलायची का
ये भी 2 तोला है। रोगन जायफल 1 तोला है। रोगन लौंग 1 तोला है। याद रखिए चीज़ों की क्वांटिटी है वो पूरी होनी चाहिए और उसकी क्वालिटी में कोई समझौता नहीं होना चाहिए। चीज़ें 1 नंबर लें, प्योर लें, खालिस लें, चाहे आपको कितना टाइम लगे, नुस्खा खालिस बनाएं। इसी वजह से जो है कई जो दोस्त अहबाब हैं वो शिकायत करते हैं कि जी काम नहीं बना, जी रिज़ल्ट नहीं मिला। रिज़ल्ट कैसे मिले? चीज़ें आपको बाज़ार से 2 नंबर मिल रही हैं तो आप उसको बना के हमें दोष ना दें, हमें इसका ज़िम्मेदार ना ठहराएं। चीज़ें 1 नंबर ले लें। हाँ, अगर आपको कोई चीज़ नहीं मिलती, उसका हल ये मौजूद है कि आप हमसे रब्ता करें, हम आपको उसका मुतबादल बताएंगे या उसी का कोई हल बताएंगे कि आप इस तरह इसको बना लें। तो ये तमाम अद्वियात जो हैं ये रोगन याद हैं और 7 अजवाइन, 7 पुदीना, काफूर, ये आप इसमें अलहदा से आप इसको मिक्स कर लें, फिर इसको बना लें। इसका तेल सा बन जाएगा, बाकी तेल उसमें मिक्स कर लें। इसको हल करके शीशी में रखें। इसके जो तरीका इस्तेमाल है वो भी नोट फरमा लें। आपने इन तमाम अद्वियात का तेल बना के 3 कतरे दिन में 4 मरतबा दिन में आपने खाने के बाद 2 घूंट पानी में मिलाकर इसको इंशाल्लाह इस्तेमाल करने हैं। इसका कमाल देखिएगा, इसका रिज़ल्ट देखिएगा, अल्लाह का फजल देखिएगा कि आपको कितनी जल्दी इससे आराम आता है और कितने ज़्यादा आप फ़ायदेमंद होते हैं दमे के लिए और इसको खांसी के लिए, टीबी के लिए और बहुत सारे ऐसे मैदे के अमराज हैं उसके लिए, पेट के कीड़ों के लिए भी बहुत ज़बरदस्त है। आप इसको आजमाएं, हमें फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कमेंट करके, लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें हमारी हौसला अफजाई के लिए, ताकि हमारी आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त और टाइम से आप तक मिलती रहे। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपने तबीब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।